अरे माँ, थोड़े पैसे दे दो रे, हमें मूवी देखने जाना है। तेरे बाप ने भी देखी थी क्या कभी मूवी? जा कैसे जाकर भैंसों के लिए चारा ले आ। ये माँ तो कहीं जाने ही नहीं देती रे भैया, रोज भैंसों के लिए चारा लेने भेज देती है। हाँ रे छोटे, भैंसों का कुछ तो करना होगा रे। लेकिन करे क्या रे भैया, भैंसों का तो एक काम करते हैं, चारा काटने के बजाय भैंसों को ही खेत में छोड़ देते हैं रे। अरे भैया, ये आइडिया तो बहुत मस्त है रे। अब तो भैंसों के लिए चारा काटने की भी जरूरत नहीं रही रे। हाँ रे छोटे, अरे वो काकी, तेरे दोनों नालायक बेटों ने तेरे धान के खेत में भैंसे छोड़ दी रे। क्या? आज तो छोड़ूंगी नहीं ना दोनों कामचोरों को। तुम दोनों से चारा काटने को बोली थी और तुम लोगों ने भैंसों को धान में ही छोड़ दिया रे। मारने लगती है, फाइट होने लगती है, देखिए कितना मजा आता है। अरे भैया, तुम्हारे आइडिया के चक्कर में माँ ने बहुत मारा रे, जैसे ब्रूस ली की आत्मा माँ में आ गया था रे।